चनपटिया विधानसभा क्षेत्र की जनता जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। मनीष कश्यप जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। जीतेगा भाई जीतेगा, ट्रैक्टर छाप जीतेगा। ट्रैक्टर छाप जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। हमारा नेता कैसा हो, मनीष भैया जैसा हो। भैया हम भरत भोजपुरिया चनपटिया विधानसभा क्षेत्र संख्या 7 के तमाम जनता जनार्दन के पैर छू के प्रणाम करतनी और आप सबसे निहोरा करतनी, विनती करतनी कि त्रिपुरारी कुमार तिवारी उर्फ मनीष कश्यप जी के आप सब ज्यादा से ज्यादा वोट करी, सपोर्ट करी और भारी मतों से विजयी बने। बन के सहारा पोछी है तो हदा हरदम अखिया से लोर भैया, बन के सहारा पोछी है तो हदा हरदम अखिया से लोर। सुनो ये भैया करीनी होला मान लपतिया मोर मनीष भैया के जीतई हो, ट्रैक्टर पर बटन दबाई हो मनीष भैया के जीतई हो, ट्रैक्टर पर बटन दबाई हो। चनपटिया विधानसभा क्षेत्र की जनता जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। मनीष कश्यप जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। जीतेगा भाई जीतेगा, ट्रैक्टर छाप जीतेगा। ट्रैक्टर छाप जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। हमारा नेता कैसा हो, मनीष भैया जैसा हो। केहू के काम न रुकी नाही होई केहू मजबूर हो, चोरी घुसखोरी क्षेत्र से अपना हो जाई सब दूर हो ए भैया, केहू के काम न रुकी नाही होई केहू मजबूर हो, चोरी घुसखोरी क्षेत्र से अपना हो जाई सब दूर हो। रखी है अनबत्तिया ये भौजी पड़ी हो नहीं भोर मनीष भैया के जीतई हो, ट्रैक्टर पर बटन दबाई हो मनीष भैया के जीतई हो, ट्रैक्टर पर बटन दबाई हो। चनपटिया विधानसभा क्षेत्र की जनता